इस्लामाबाद में मैंने आज आप लोगों के लिए एक ऐसी चीज निकाल ली है जिसको ज्यादातर लोग यूके में लाइक करते हैं। मतलब आप सबसे पहले इस चीज को देखो जिसमें चीज तो डाली ही जाती है मगर उसके अलावा इसमें चिकन कॉर्न जैसी आइटम्स भी डाली गई हैं। मैंने इसमें से पेरी पेरी हीट जैकेट और क्रीमी मेल्ट जैकेट ऑर्डर करवा ली। बेसिकली एक होल पोटैटो में इसको बनाया जाता है। सिर्फ यही नहीं बल्कि यहाँ से आपको इटालियन पिज्जा भी मिल जाएंगे, बट मेरी रिकमेंडेशन पे आप लोग यहाँ से पेरी पेरी स्पड लाजमी ट्राई कर लेना। मजे की बात यह कि इनके पास अपनी ड्रिंक्स भी मौजूद है। मैं बात कर रहा हूँ स्पड ब्रो की, जो F10 3 इस्लामाबाद में न्यूली ओपन हो गए हैं। तो मुझे लाजमी बताना कि आप लोगों ने आज तक स्पड खाया या नाम ही पहली बार सुना है इसका।